तो गाइस ये है अपना निसान सनी और ये गाड़ी में प्रॉब्लम था मिसिंग का। तो इसमें अपन प्लग डालने के लिए अपन ये देखो पूरा मैनिफोल्ड खोला है। कस्टमर ने गुजरात में एक जगह पे गाड़ी दिखाई थी जहाँ पे उसको एक ही प्लग डाल के कहा गया है कि चारों प्लग नए हैं डाल दिए सर, और जबकि एक ही प्लग नया डाला ये देखो। क्योंकि इसको अगर बाकी के 3 प्लग डालना है तो मैनिफोल्ड पूरा खोलना पड़ता है। तो ये याद रहे कि इसको अगर आपको चारों प्लग गाड़ी डालना है तो ये मैनिफोल्ड खोलना ही पड़ेगा। ये इसको एक प्लग डाल के दे दिया, ये देखो ये पूरा मैनिफोल्ड खोला था। अभी अपन चारों प्लग नया डालेंगे, एक इग्नाइटर नया डालेंगे। ये देखो ये चारों प्लग नया आ गए और ये 4 इग्नाइटर, ये अपने 4 प्लग और एक इग्नाइटर ये अपन डालने वाले हैं गाड़ी में। तो इसके लिए मैनिफोल्ड खोलना पड़ता है।